कुछ हो जाए इसीलिए लगा दो। ये कह रहा हूँ फिर अभी डाटा बंद है ना अपना, ये कैमरे में क्या दिखाता है भाई? कैसे पता चलेगा कि चालू हो जाएगा? मतलब आपको इंटीमेशन आएगा कि देखने पड़ेगा स्क्रीन में। अच्छा एलडी वाला से करना पड़ेगी, ठीक है। तो ये करा रहे हैं मल्टी सर्किट पे गाड़ी में ज्वाइंटिंग करा रहे हैं यहाँ पर। ड्राइवर गाड़ी में हाँ हाँ वही हम कह रहे हैं, हम कहाँ आपको गया? बताएंगे। फिर वो पावर ग्रिड वालों से ही पूछ लेना आप। हाँ? करा देंगे उनका। नहीं सर था उसमें सर सेफ्टी बेल्ट था वो डाउनलोड। हाँ। ड्राइवर गाड़ी में नहीं है। गाड़ी लग गया? गाड़ी तो वही है। हाँ फोन करो। सेफ्टी बेल्ट नहीं है? नहीं कहाँ गया सेफ्टी बेल्ट? अभी सेफ्टी बेल्ट पहन के तुम उतरा था ना, सर गाड़ी में है। तो लेके आओ ना। सर ड्राइवर नहीं है। लाख तो फोन करो ना उसको, नंबर दो मेरे को।